नमस्ते मित्रों, क्रिकेट की बात करते हैं। क्रिकेट बहुत पॉपुलर गेम है और क्रिकेट में ये बैटिंग ग्लोव सबसे ज्यादा यूज होता है और इसमें प्लेयर को पहनने के बाद पसीना लगता है तो प्लेयर का ग्लोव का ये लेदर बहुत जल्दी सड़ता है। इस प्रकार से लेदर फट जाता है और पूरा ग्लोव सही होता है, पर ये लेदर सड़ने के कारण प्लेयर का ग्लोव जो कि 1500 से 3000 का आता है, ये ग्लोव खराब हो जाता है और प्लेयर को ये फेंकना पड़ता है। अभी प्लेयरों को इस टाइप से सारा सड़ा हुआ है, जैसे हमने इसमें से निकाला है, तो इस प्रकार से लेदर का सिर्फ लेदर सड़ने के लिए ये 1500 से 3000 का ग्लोव वेस्ट हो जाता है। अभी प्लेयरों की हेल्थ और एक बहुत बड़ा जो नुकसान है उसको बचाने के लिए इतना एक सिर्फ लेदर के लिए 1500 से 3000 का ग्लोव फेंक देना एक कोई समझ में नहीं आता है। अभी हमने इसको लेदर को रिप्लेस करने का काम चालू किया है और हम इसके माध्यम से सारे क्रिकेट प्लेयर जो हिंदुस्तान के कहीं भी कोने के हों उनकी मदद करना चाहते हैं। सिर्फ लेबर और लेदर, सिर्फ हमको लेबर का पैसा चाहिए और लेदर का पैसा चाहिए। हिंदुस्तान के कहीं भी किसी भी कोने से आप हमको कोरियर करेंगे, हम उसका ये लेदर निकाल के इसमें इस टाइप का नया लेदर लगा के इस टाइप का हम लेदर इसमें फिट करेंगे और लेदर जैसे ही फिट होता है इस टाइप से लेदर इसमें वापस फिट होगा, ये पूरा ग्लोव नया हो जाएगा। हम सिर्फ क्रिकेट प्लेयर से सिर्फ लेदर और लेबर का पैसा लेंगे, हमें कोई इनकम नहीं चाहिए और हमारा इसमें कोई इनकम का कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि हम इसमें से कुछ पैसा कमाएं। हम ये चाहते हैं कि जितना राष्ट्र की संपत्ति का जो नुकसान हो रहा है, वो प्लेयरों का जो नुकसान हो रहा है, उसको किस प्रकार से हम बचाएं। एक राष्ट्र निर्माण में हम कितनी हमारी योगदान दे सकते हैं, वो माध्यम से हम इसमें काम कर रहे हैं। मैं सारे बड़े प्लेयर से आह्वान करना चाहता हूं कि वो भी हमारा हेल्प करें, इसमें इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि यंगर्स प्लेयरों को फायदा हो। इंडिया के अंदर क्रिकेट आज बहुत बड़ा इंडस्ट्रीज और बहुत बड़ा आज प्लेइंग के मामले में और खेल के माध्यम में बहुत बड़ा वो है, तो जितने ज्यादा से ज्यादा बच्चे खेलेंगे और जितना अच्छे से कंपटीशन होगा उतना अच्छा अपना इंडिया क्रिकेट में आगे जाएगा। और यंग लड़के भी आएंगे, बहुत क्राइसिस होती है, छोटे परिवार में बहुत पैसा नहीं आता है, 1500 2000 बहुत बड़ी कास्ट होती है एक छोटे परिवार के लिए। तो मित्रों, मेरा सिर्फ इतना सा है कि हम इसको कोई हमारा इनकम या हम इसको इसमें तो बहुत ज्यादा पैसा कमाने के लिए हम ये काम नहीं कर रहे। सिर्फ करना आपको ये है कि हमारे एड्रेस पे जो है आपको ये कोरियर सिर्फ इस प्रकार से दोनों एक लिफाफे के अंदर पैक करने का है और हमारा एड्रेस जो है उस पर आपको कोरियर करने का है। इसके साथ में एक आपका एड्रेस लिखा हुआ लिफाफा साथ में रखना ताकि हम आपको इधर से वापस उस लिफाफे में आपका एक ग्लोव रख के हम आपको वापस भेज सकें। हमको इसके लिए आपको सिर्फ लेदर और लेबर 350 रुपये पर पेयर आपको हमको देना है, जो आप पेटीएम के माध्यम से या हमारे अकाउंट जो हम अकाउंट में आपको बताऊंगा, अकाउंट में आप दे सकते हैं पैसा। और सिर्फ 350 रुपये में ये ग्लोव हम बना के इंडिया के किसी भी कोने में, कश्मीर से कन्याकुमारी तक सबको हम ये व्यवस्था देना चाहते हैं ताकि ये जो एक बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है इसको हम कैसे न कैसे बचा पाए। और इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बोलना चाहूंगा, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि यंग जो खेलने वाले लड़के हैं, छोटे परिवार के हैं, वो कहीं ना कहीं उनका अच्छा टैलेंट हो, किसी ऐसे के कारण उनका टैलेंट व्यर्थ नहीं जाए। मेहनत करें, आगे बढ़ें। मेरा पता है 111 सिटी एम्प्लॉय बिल्डिंग, अपोजिट नवजीवन स्कूल, वडोदरा, गुजरात। मेरा नाम है घनश्याम पाटीदार। मैं सभी क्रिकेट प्लेयरों से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हिंदुस्तान के किसी भी कोने से मेरे पास कोरियर आएगा, मैं उसका ग्लोव का लेदर रिप्लेस करके उसको जरूर भेजूंगा।